अगर हमें जल्दी उठना होता है तो हम फोन या अलार्म घड़ी में अलार्म सेट करके सो जाते हैं ताकि अलार्म की आवाज से हम सुबह जल्दी उठ सकें। लेकिन अलार्म घड़ी और फोन के आविष्कार से पहले प्राचीन समय में लोग कैंडल को अलार्म के रूप में इस्तेमाल करते थे, जिसमें वो कैंडल का बर्निंग टाइम कैलकुलेट करके लोग लोहे की कीलों को कैंडल में ठोक देते थे और कैंडल के नीचे एक मेटल प्लेट रख देते थे और जैसे ही कील के पास की कैंडल पिघलती थी तो वैसे ही वो कील मेटल की प्लेट पर गिरती थी, जिससे इतनी तेज आवाज जनरेट होती थी कि इससे सोने वाले की नींद टूट जाती थी। सच्ची में दोस्तों, उस टाइम ये अलार्म सेट करना बहुत मेहनत का काम था।